अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड, आज हम बना रहे हैं पंजाबी पुलाव। इसके लिए हमें चीज़ें चाहिए। एक पैन में ऑयल डालेंगे 1 कप। प्याज डालेंगे। प्याज को फ्राई करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज हमारे ब्राउन हो गए हैं। इसमें पानी डालेंगे 1/2 कप। लाल मिर्च पाउडर 1 टेबलस्पून। नमक 2 टेबलस्पून। काली मिर्च 1/2 टेबलस्पून। सब्ज़ मिर्च। टमाटर 1। गरम मसाला 1 टेबलस्पून। मिक्स करेंगे। मटन डालेंगे बॉईल किया हुआ। दो गिलास यखनी डालेंगे। दो कप सादा पानी। दो गिलास चावल डालेंगे भिगो के रखे हुए थे। पाँच से 10 मिनट के लिए कुक होने देंगे। अब हम लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए दम लगा देंगे। 2 टमाटर लेंगे, उनको छील लेंगे। एक नींबू लेंगे। एक सब्ज़ मिर्च। अब इसको ब्लेंड कर लेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे 1/2 टेबलस्पून। लेमन जूस चटनी हमारी रेडी है। चावलों के साथ बहुत मज़े की लगती है।
पुलाव रेडी हो गया, सर्विंग डिश में निकालेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।